मुख्यमंत्री मोहन यादव ने अपने पहले ही आदेश में खुले में अवैध रूप से मांस बेचने पर प्रतिबंध का आदेश जारी किया था। आदेश के अगले ही दिन असर भी दिखने लगा। प्रदेश में प्रशासन इसको लेकर गंभीर दिखा और बुलडोजर लेकर अवैध मांस दुकानों पर पहुंच गया। अवैध रूप से संचालित होने वाली मांस मटन की दुकानों को चिन्हित कर उन्हें दोपहर 3 बजे से पहले हटाने की घोषणा की गई थी। जिस दुकानदार ने निगम की चेतावनी को दरकिनार किया, उसके यहाँ नगर निगम की टीम कार्रवाई करने पहुंच गई। शासन निर्देश अनुसार अनुज्ञा के बिना संचालित मांस और मछली की दुकानों के संबंध में आज प्रभावी कार्रवाई नागजरी क्षेत्र में की गई है और बाकी की जो टीमें हैं शहर के अन्य विभिन्न स्थानों पर कार्य करते हुए उनके द्वारा भी प्रभावी कार्रवाई की जा रही है। शहर के संपूर्ण क्षेत्रों में मुनादी इत्यादि की कार्रवाई भी की गई है। अभी लगभग 10 दुकानों के विरुद्ध कार्रवाई की गई है जिनके द्वारा खुले में मांस का विक्रय किया जा रहा है और कुछ दुकानों को जो सड़क किनारे लगी हुई है उनको क्षतिग्रस्त किए जाने की कार्रवाई की गई है और सामग्री इत्यादि जब्ती की कार्रवाई भी नगर निगम द्वारा की गई है। बता दें कि उज्जैन के मक्सी रोड, पाजलपुरा क्षेत्र और केडी गेट क्षेत्र में मुनादी करते हुए चिकन मटन दुकान का लाइसेंस और अनुमति के दस्तावेजों की जांच की गई। जिन दुकानदारों ने दस्तावेज पेश नहीं किए उन पर कार्रवाई करते हुए दुकानें बंद कर दी गई। फिलहाल प्रशासन सीएम के आदेश के बाद काफी गंभीर दिखाई दे रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट एमपी तक। मुख्यमंत्री मोहन यादव ने अपने पहले ही आदेश में खुले में अवैध रूप से मांस बेचने पर प्रतिबंध का आदेश जारी किया था। आदेश के अगले ही दिन असर भी दिखने लगा। प्रदेश में प्रशासन इसको लेकर गंभीर दिखा और बुलडोजर लेकर अवैध मांस दुकानों पर पहुंच गया। अवैध रूप से संचालित होने वाली मांस मटन की दुकानों को चिन्हित कर उन्हें दोपहर 3 बजे से पहले हटाने की घोषणा की गई थी। जिस दुकानदार ने निगम की चेतावनी को दरकिनार किया, उसके यहाँ नगर निगम की टीम कार्रवाई करने पहुंच गई। शासन निर्देश अनुसार अनुज्ञा के बिना संचालित मांस और मछली की दुकानों के संबंध में आज प्रभावी कार्रवाई नागजरी क्षेत्र में की गई है और बाकी की जो टीमें हैं शहर के अन्य विभिन्न स्थानों पर कार्य करते हुए उनके द्वारा भी प्रभावी कार्रवाई की जा रही है। शहर के संपूर्ण क्षेत्रों में मुनादी इत्यादि की कार्रवाई भी की गई है। अभी लगभग 10 दुकानों के विरुद्ध कार्रवाई की गई है जिनके द्वारा खुले में मांस का विक्रय किया जा रहा है और कुछ दुकानों को जो सड़क किनारे लगी हुई है उनको क्षतिग्रस्त किए जाने की कार्रवाई की गई है और सामग्री इत्यादि जब्ती की कार्रवाई भी नगर निगम द्वारा की गई है। बता दें कि उज्जैन के मक्सी रोड, पाजलपुरा क्षेत्र और केडी गेट क्षेत्र में मुनादी करते हुए चिकन मटन दुकान का लाइसेंस और अनुमति के दस्तावेजों की जांच की गई। जिन दुकानदारों ने दस्तावेज पेश नहीं किए उन पर कार्रवाई करते हुए दुकानें बंद कर दी गई। फिलहाल प्रशासन सीएम के आदेश के बाद काफी गंभीर दिखाई दे रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट एमपी तक।